साथियों, आज हमारे घर पर मेहमान आने वाले हैं और जो मेहमान आ रहे हैं उनमें कुछ बुजुर्ग लोग भी हैं। तो इसी बात को सोचकर माँ बहुत परेशान थी कि घर मेहमान तो आ रहे हैं लेकिन हमारे घर में कोई सोफे वाली कुर्सी नहीं होती है जो हम मेहमानों को बैठार पाए। फिर माँ को घर में कुछ कार्डबोर्ड के टुकड़े पड़े होते हैं, फिर माँ उन्हीं से सोफा बनाने लगती है। वैसे आपको पता होगा कि बुजुर्ग लोगों के लिए सोफा कितना फायदेमंद है, जैसे कि बुजुर्ग लोगों के कमर दर्द नहीं करती है। वैसे माँ को देखकर ऐसा लग रहा है कि माँ पिछले जन्म में आर्टिस्ट रही होगी, क्योंकि माँ सोफे को इतनी बारीकी से बना रही है। इतना तो कोई आर्टिस्ट नहीं बना पाएगा। अब माँ का सोफा बनने वाला है, लेकिन उसे देखने से पहले अरे बच्चे रुक जा, अभी तू मेरी वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर और कमेंट में जय मां पार्वती लिख दे। मैं तेरे सारे दुख दर्द दूर कर दूंगी, ये मेरा वचन है। तो लास्ट में माँ ने कितना सुंदर सोफा बना दिया।